हम सबके घरों में सीलिंग फैन तो लगे ही होते हैं और जनरली इन फैंस में 3 ब्लेड होते हैं, मगर अमेरिका रशिया जैसे ठंडे देशों में जो सीलिंग फैन होते हैं उनमें 4 ब्लेड लगे होते हैं। तो अब यहाँ सवाल ये आता है कि अलग अलग देशों में सीलिंग फैन के ब्लेड की अलग अलग संख्या के पीछे कोई खास वजह होती है या फिर सिर्फ ये एक डिजाइन के तौर पर ही लगाए जाते हैं। देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ सीलिंग फैन का यूज ठंडी हवा के लिए किया जाता है, इसलिए हमारे यहाँ फैन में 3 ही ब्लेड होते हैं, क्योंकि 3 ब्लेड होने की वजह से फैन हल्के हो जाते हैं जिससे तेज चल पाते हैं। इसीलिए इंडिया में ज्यादातर फैन में 3 ही ब्लेड देखने को मिलते हैं, जबकि अमेरिका और रशिया जैसे मुल्कों में फैन में 4 ब्लेड होते हैं। ऐसा इसलिए होता है कि वहाँ हर घर में एसी होती है और फैन का यूज एसी की हवा कमरे में फैलाने के लिए किया जाता है।